नमस्कार दोस्तों। पिछले वीडियो में मैंने आप लोग को गंधरानी चीबी के पौधे के बारे में बताया था और आप लोग का काफ़ी सहयोग और काफ़ी प्यार मिला था। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। इस इस वीडियो में मैं आप लोग को थुनैर के पेड़ के बारे में कुछ जानकारी देना चाह रहा हूँ। थुनैर को ही हिंदी में थोनू और बिरमी के नाम से भी जाना जाता है और इसे यू ट्रीज के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। ये पेड़ हिमालय के 1000 मीटर से लेकर 3500 मीटर की ऊंचाई में पाया जाता है दोस्तों। और ये काफ़ी औषधि गुण से भरपूर पाया गया है थुनैर के पेड़ में। तो पुराने ज़माने में हमारे जो बुज़ुर्ग लोग थे इसके नमकीन चाय बनाने में इसकी जो छाल है उसका प्रयोग करते थे। और चाय पत्ती का तो कभी यूज़ करते ही नहीं थे। आज के ज़माने में तो पता नहीं क्या क्या यूज़ कर रहे हैं, फिर ढेर सारी बीमारियां हो रहे हैं। तो दोस्तों ये जो थुनैर के पेड़ में काफ़ी औषधि गुण पाया गया है। अगर आप इस थुनैर के छाल और पत्तों का काढ़ा बना के आप पीते हैं तो आपके जैसे सर दर्द है, बुखार है, जुकाम है और लीवर संबंधित है, अस्थमा है और पेट में अल्सर है, ये तमाम चीज़ों में फ़ायदेमंद बताया गया है। यहाँ तक कि कैंसर की बीमारियों में तक का इसका काढ़ा पीने से काफ़ी फ़ायदेमंद बताया गया है। ये कि कैंसर की जो सेल्स बढ़ोतरी हो रहा है उसको ख़त्म करने में भी फ़ायदेमंद बताया गया है। तो ऐसे पेड़ों को तो दोस्तों हमें बचा के रखना चाहिए। और ये पेड़ काफ़ी विलुप्त के कगार में आ गया है दोस्तों। ये बहुत कम मात्रा में पाया जाता है और ऐसे पेड़ों को तो हमें हो सके तो घरों में बोना चाहिए, ताकि हमें अगर मेडिसिन की ज़रूरत पड़े तो उस पेड़ की ज़रूरत पड़े तो उस पेड़ का हम थोड़ा सा छाल और पत्तों का काढ़ा बना के हम पी सकें और हमें जब ज़रूरत पड़े तो ये घर में ही अवेलेबल हो जाए। तो ऐसे पेड़ को तो बेफिजूल नहीं काटना चाहिए दोस्तों। इसे जो हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा बचा के रखना चाहिए ऐसे पेड़ों को। तो जितना आवश्यकता है थोड़ा सा जो भी है उतना ही लेके आना चाहिए। और बाकी तो बेफिजूल का जो काट देते हैं, जो फर्नीचर बनाने के लिए जो सही वो करने के लिए, वो गलत है। आने वाले समय में अगर हमें ज़रूरत पड़ेगा तो हमें ये पेड़ नहीं मिल पाएगा। तो देखिए दोस्तों कि मैं आपको ये थुनैर और थोनू का और बिरमे का पेड़ मैं बताने जा रहा हूँ कैसा होता है तो ये। दोस्तों, देख जिस पेड़ के बारे में मैं आप लोग को बता रहा था, थुनैर का, ये वही पेड़ है। ये आप देख पा रहे हैं, थुनैर, बिरमी और थुनो का पेड़। और हम ये पहाड़ी कुमाऊं में इसे लौट के पेड़ से भी, लौट के नाम से भी जानते हैं। और ये दोस्तों काफ़ी विलुप्त के कगार में आ गया है दोस्तों ये पेड़। ये देखिए आप, ये काफ़ी इसके पत्ते और ये इसके पेड़ थुनैर का। और इसे बेफिजूल ना काटे दोस्तों इसको, और इसे हो सके तो अपने घरों में इसे लगाएं, ताकि आपको आवश्यकता पड़ने में ये आपको आसानी से आपको अवेलेबल हो जाए। तो दोस्तों यही है थुनैर का पेड़। और ये आप लोग इसे क्या कहते हैं, आप हमें ज़रूर बताइएगा। और ये और आगे बाकी तो आप लोग के इस पेड़ के गुण के बारे में आपको सब कुछ मैं बता चुका हूँ। और मैं इसका एक पत्ते टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा, काफ़ी कड़वा होता है। ये दोस्तों थोनों का पेड़ काफ़ी अच्छा और औषधि गुण है, आप लोग को बता रखा हूँ। और मैं इसका पत्ते जो है टेस्ट करके मैं बताऊंगा आपको। ये दिख रहा है आपको, और ये काफ़ी कड़वा और काफ़ी खट्टा और काफ़ी तीखा है। ओ बाबा, ओ जा, काफ़ी कड़वा है।
नीम के पत्ते से भी ज़्यादा कड़वा है दोस्तों, काफ़ी, लेकिन फ़ायदेमंद है, इसका प्रयोग करना चाहिए। देखिए ये मैं सुबह सुबह घूमने के लिए आया हूँ तो मुझे ये पेड़ मिला, तो आप लोग को मैं बता रहा हूँ थुनैर का पेड़, और इसका मैं आप लोग को काढ़ा बना के भी दिखाऊंगा। ये पेड़ काफ़ी लाभदायक है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आप लोग को थुनैर का काढ़ा बना के दिखा रहा हूँ, और ये आप लोग देख लीजिएगा। मैंने थोड़ा सा वीडियो लंबा होता है करके मैंने थोड़ा पहले से ही गर्म पानी करके रखा हूँ, और मैं अभी इसको ऑन कर रहा हूँ, और इसमें मैं थुनैर का पत्ती, थुनैर का छाल का पत्ती डालूँगा। ये आप देख पा रहे हैं, ये थुनैर का छाल का पाउडर है ये, और ये थोड़ा सा काली मिर्च और अदरक। आप अपने स्वाद के अनुसार जो कुछ डालना चाहेंगे आप डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा ये थुनैर का लीफ डाल लिया, और थुनैर का पत्ती छाल का पाउडर, और मैंने थोड़ा सा इसमें काली मिर्च डाल दिया, और ये अदरक, और थोड़ा सा ये एक इलायची। ये दोस्तों ये पक रहा है, और ये कलर आना शुरू हो गया दोस्तों, और ये कलर आ रहा है, और मैं इसको फिर छाटूंगा। मैं छलनी कहाँ रखा, और ये पक रहा है दोस्तों। और मैं छन्नी देख रहा हूँ दोस्तों, हाँ छन्नी मिल गया है। ये गिलास है दोस्तों, अब ये छन्नी ये पक चुका है। आप लोग अच्छी तरह से पका लीजिएगा, ये पक रहा है दोस्तों, और खूब पका लीजिएगा ताकि इसका अच्छा सा कलर आए और अच्छा सा हेल्थी काढ़ा बने। ये मैंने ऑफ कर दिया दोस्तों, ये काढ़ा बन के रेडी हो गया, और मैं ये छाट रहा हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, कलर देखिए, थुनैर का छाल का काढ़ा देखिए दोस्तों, काफ़ी कलरफुल, और ये काफ़ी हेल्थी और काफ़ी गुणकारी काढ़ा बन के रेडी हो गया। तो ये दोस्तों थुनैर, बिरमी और थुनों का काढ़ा बन के रेडी हो गया है, और वाह, बड़ा अच्छा काढ़ा बन के रेडी हुआ है। तो दोस्तों आप लोग भी ट्राई करिए, और आप लोग भी बनाइए, और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, और ये ताकि ये जानकारी बहुत लोगों तक पहुंच सके, और इसके जो थुनैर और थुनों का और बिरमी का जो फ़ायदेमंद है और लोगों तक पहुंच सके। थैंक यू, धन्यवाद।